एक दिन पहाड़ों के दरमियान से गुजरती हुई ट्रेन फल लेकर शहर जा रही थी। अचानक एक सेब डब्बे से उछलकर घास पर जा गिरा। रात को हल्की सी बारिश पड़ी और सेब के बीज को नमी मिल गई। चंद दिनों में वहां एक नन्हा सा पौधा निकल आया, मगर दोपहर की तेज धूप ने नन्हे पौधे को मुरझा दिया। तभी जंगल में रहने वाली एक लोमड़ी ने पौधे को खुश्क होता देखा। वो करीब की गार से एक पुरानी टोकरी उठा लाती है। वो नलके से टोकरी में पानी भरती है और एक छोटी सी नाली बनाकर पानी को पौधे तक पहुंचा देती है। रोजाना पानी मिलने से पौधा चंद महीनों में एक सेब का दरख्त बन जाता है। मगर एक दिन लोमड़ी रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।